नमस्कार दोस्तों, डीएस होम्योपैथी चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। आज हम एक नए मेडिसिन के बारे में डिस्कस करेंगे और मेडिसिन है ब्राइनिया एल्बा। ये ब्राइनिया एल्बा हमारी मेडिसिन, वो चाहे कफिंग की प्रॉब्लम के लिए हो, चाहे ये कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम के लिए हो, या आपको अनक्वेंचेबल थर्स्ट लग रही हो, या बहुत ज़्यादा आपको कफ कोल्ड स्नीजिंग हो, जब दिन में गर्म रात में ठंडा अगर हो रहा हो, ऐसी अगर कंडीशन है और अगर कफ कोल्ड स्नीजिंग एंड कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम है तो ये बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। खास तौर से ये ड्राई कफ सूखी खांसी के लिए बहुत इफ़ेक्टिव है। तो 4 बूंद करके, अगर 30 पोटेंसी है, 4 बूंद करके दिन में हम 3 बार तक 3 से 4 दिन लेंगे, देखेंगे कफिंग का प्रॉब्लम एंड कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा।